जय श्री राम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आप लोग ठीक ही होंगे। तो मौसम चेंज हो चुका है दोस्तों। इस समय सर्दी जुकाम की शिकायतें ज़्यादा आ रही हैं, तो आप घबराए नहीं। हम घरेलू नुस्खा छोटे से बना रहे हैं और दिखाएंगे इस वीडियो में, और इस वीडियो में बने रहे। इस वीडियो को पूरा देखें। हम घरेलू नुस्खा बनाकर दिखाएंगे, उसका नाम काढ़ा है। तो जय श्री राम, आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। सबसे पहले ये है तुलसी जी, और तुलसी जी को पत्ते हम 10 ले लेंगे। घरेलू नुस्खा सर्दी जुकाम खांसी के लिए हम बनाने जा रहे हैं, इसको काढ़ा बोलते हैं। सबसे पहले हम काली मिर्च 10 या 5-15 ले लेंगे, और गुड़ ले लेंगे। ये गुड़ रही, ये अदरक रहा, और ये रहा तुलसी का पत्ता। ये तुलसी जी का पत्ता है, और इन सबको एक चीज़ में मिक्स कर देना है। ये रहा, मिक्स कर रहा हूँ। इसको मिक्स करके और इसको आंच पे रखिए और आराम से पकने दीजिए। जब पूरी तरह पक जाएगा तो फिर इसको कंच के गिलास में डालिए और फिर इसे ठंडा करके पीजिए। इसे पीने से हमें सर्दी जुकाम कई भी तरह का बीमारियां है जो ठीक हो जाता है। तो मौसम चेंज हो चुका है, सर्दी जुकाम का शिकायतें हैं। दे घर पे ही फ्री का ही नुस्खा है, आप बना करके पी सकते हैं। दोस्तों काढ़ा बन करके तैयार हो चुका है। शहद लेना है और 10-5 किशमिश लेना है। सुबह को उठकर मुंह धो करके एक किशमिश और शहद लीजिए। अगर खांसी से ज़्यादा परेशान है तो आपका खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों ये हमारे नुस्खा कैसा लगा? अच्छा लगे तो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट में ज़रूर लिखें, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जय श्री राम।